सी जूनियर स्टूडेंट का एडमिट कार्ड आ चुका है, जो कि आप देख रहे हैं स्क्रीन पे। 23 जून 2021 से 28 जुलाई 2021 तक 2 पालियों में होगी। एक होगा 10 से 1 बजे और दूसरी पाली में 2 से 5 बजे होगा। आप लोग टाइपिंग में लग जाइए और हमेशा कम से कम दिन में 3 घंटे टाइपिंग कीजिए। एडमिट कार्ड का लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है।